देखो गाइस, मैंने उसको खाना दे दिया है डॉगी को। जितना भी मुझसे पॉसिबल होता है मैं इनकी हेल्प करती हूँ, उनको खाना पीना देती हूँ। आप लोग भी इनकी हेल्प किया करो, हर्ट मत किया करो गाइस प्लीज। तो गाइस हमने इसको ढक दिया है, ये देखिए, ठंड ना लगे। इसमें इनकी हेल्प करना चाहती हूँ तो थोड़ा बहुत मुझे सपोर्ट करो। ये नहीं कि आप पैसे दो, बट आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो तो मेरी काफ़ी हेल्प हो जाए। तो गाइज वैसे तो मैं डॉगी से डरती नहीं, बट ऐसे भाग के आए ना, मेरे को डर लग गया तो मैं भाग पड़ी।